सो हेलो गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू इनसाइड आईआईटी के। सो टुडे वी आर इंटरव्यूइंग वन ऑफ द पर्सन हैज बीन सिलेक्टेड इन बार्क ओसीएस डीजीएफएस इन द गेट बाय द स्कोर ऑफ गेट 2022। ओके, सो लास्ट ईयर ही हैज बीन सिलेक्टेड इन बार्क एंड ही हैज वेंट देयर फॉर ट्रेनिंग एज वेल। ही वॉज देयर फॉर 15 डेज। ही हैज डन ट्रेनिंग ऑल्सो इन बार्क बॉम्बे सेंटर। ही इज करंटली परस्यूइंग एमटेक एट आईआईटी कानपुर। Also, he is my senior. So today we are interviewing him. So let's start about his journey, how he has been selected for the interview, as well as how he has been selected for the BARC Scientist A post. Okay. So over to you, Mr. Sai Venkat. Please tell me about yourself and introduce about yourself. Hello everyone, I am Sai Venkat. Actually, I am from Andhra Pradesh, Kakinada. I actually pursued my BTech from Andhra University, Visakhapatnam. I have graduated in the year 2020, but I am not able to score very much in that gate paper. Then I prepared for 21. Then from that score, I have selected for MTech program in IIT Kanpur. For BARC, I have written the exam, BARC, by preparing the BARC exam, and I have got around 2-12 marks in that exam. After that, I have interview and I got selected in the BARC OCS program. Okay, so you got basically in CBT exam 212 marks. Okay, and the cutoff was obviously 177 marks. 180. Around 180. That is like 177 was the cutoff for the year get 2022. For the year 2022. Okay, so that was a great score. Yeah. And okay, so next thing is I would like to ask you, what was your strategy for BARC CBT exam as you scored 212 marks, and followed by what was your strategy for BARC interview preparation? Okay, so first of all, we will ask you. First of all, please tell our audience that what was your strategy for BARC CBT exam? Actually, you have to think that in BARC CBT exam, there will be much more CRE. They will focus on CRE. At most, you will get around 10 to 15 questions of CRE, and they will much focus on HT, FM. These are the main subjects they will focus on that. I actually prepared my gate notes, and then I have done my all previous series 1 marks and 2 more simple questions. You will get as-is questions, gate questions without changing options also. You will get in a CBT exam. So the main thing in the preparation of CBT is you have to be, very consistent with, that gate papers, previous 20 years papers. From 2003 to 2021 or 22, you have to make the all CBT, 1 mark questions and 2 mark questions which are easy. You have to know the concept of those questions. Then you will get, nice score. But in the way, you have to prepare for, some nuclear questions and some material science questions. Don't bother about that. Actually, you will get, around 5 to 6 questions of material science and nuclear engineering questions. You have to know basic things like malleability, ductility, universal testing missions. Based on that, you will get the questions. And main thing is you have to more focus on CRE, HT, FM. And you have to see the economics also, PDC, they will get small questions. Questions are very simple comparative to GATE, but you have to be confident. Actually, there will be each question will carry out, 3 marks. You will get, negative marking also. You have to, it's not easy to getting 220. You have to score at least 200 in order to select for, this interview purpose. Mostly they will select it from, GATE score only, but they will give around 50 students. Okay. They will select from CBT. Okay, around 50 students have been selected for interview from CBT exam. CBT exam. Okay. Totally there are 250 students in the interview panel. Okay, so there are basically 250 students have been selected last year on the basis of CBT exam plus as well as GATE score. Okay, as per his conclusion, I can conclude that the main focus is on heat transfer, fluid mechanics, chemical reaction engineering and thermodynamics basically, right? And some questions were from material science as well as from nuclear chemistry. Okay. That were few questions that has been asked in the CBT exam, and I think so. I have also given the paper, so I have also seen that there are basically 5 questions. So you do not have to be worry about that nuclear chemistry part and material science part. You just focus on whatever the notes have been prepared for your GATE exam. That will be sufficient, and the GATE previous year questions asked from year 2020. From year 2000 to 2022, you just prepare this 22 years of question of 1 mark as well as 2 mark question. So you will be getting very good conceptual knowledge as well as the command over the paper. Okay. Actually, you can focus on 92-2000 also. You will get concept around that. If you have any extra questions, you will can answer. By reading that only 1 mark questions of 92-2000 paper, you will get a lot of concept in that.
इन डेप्थ कॉन्सेप्ट. ओके, सो इसमें देखो आपको सबसे पहली बात, इन्होंने जैसा कहा कि 1990 से आप क्वेश्चन करिए तो इसको आपको यहाँ पे क्या होगा, आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगा. जैसे कि दो महीने अभी बाकी है तो आप इसमें कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी को गेन कर सकते हैं. सिमिलरली अगर आप 2000 से लेकर 2022 तक के अगर पीवाईक्यू को अच्छे से करके जाते हैं, मैंने देखा है कि 5 से 10 क्वेश्चन आपको डायरेक्टली पेपर में आपको एग्जैक्ट डेटा के साथ में दिखते हैं. तो एक बार जो भी क्वेश्चन है आप लोग पीवाई को लगा लीजिएगा गेट का, बिकॉज वहां से क्वेश्चन उठाए जाते हैं. और जैसे कि आप भी जानते हैं कि 2 घंटे का पेपर होता, 2 घंटे में हमें 100 क्वेश्चन सॉल्व करना होता है. तो 2 घंटे के पेपर में आपको ऐसे कोई हार्ड क्वेश्चन या कैलकुलेटिव क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं. ठीक है, सो आपको क्या करना है, बिल्कुल सिंपल वाले क्वेश्चन है, 1 मार्क के क्वेश्चन जो भी है आपको वो सॉल्व करके जाना है. ठीक है, ये कंक्लूजन है. नेक्स्ट थिंग इज, ये इनका सीबीटी का स्ट्रेटेजी था, जहां पे इन्होंने 212 मार्क्स स्कोर किया था सीबीटी में. और जैसे कि 177 का कट ऑफ है, तो आपको बेसिकली 65 क्वेश्चन अगर आप करेक्ट करके आते हैं आउट ऑफ 100 क्वेश्चन, सो देर आर 100% चांसेस दैट यू विल बी गेटिंग सिलेक्टेड फॉर द इंटरव्यू पर्पस. और 250 जैसे 250 मेंबर्स यहाँ पे सिलेक्ट किए गए थे इन द फ्रॉम केमिकल ब्रांचेस. फॉर केमिकल ब्रांच 250 लोगों को इंटरव्यू में बुलाया गया था. तो जैसे कि इनका सेंटर इंटरव्यू, जो इनका इंटरव्यू का सेंटर था वो बॉम्बे था, तो बॉम्बे में इनको अनुशक्ति नगर में बुलाया गया था. तो अब हम इंटरव्यू के एक्सपीरियंस के बारे में इनसे पूछते कि इनका इंटरव्यू का एक्सपीरियंस क्या था. सो बेसिकली आई वुड लाइक टू आस्क यू मिस्टर साई वेंकट दैट हाउ वाज योर बार्क इंटरव्यू एक्सपीरियंस एंड व्हाट आर द फ्यू एग्जांपल्स और फ्यू क्वेश्चंस हैव बीन आस्क्ड इन द बार्क एग्जाम. एक्चुअली बिफोर गोइंग टू दैट आई वांट टू ऐड अबाउट सीबीटी. यस, एक्चुअली फ्रॉम लास्ट ईयर दे आर गिविंग कैलकुलेटर आल्सो. कैलकुलेटर, यस, बिकॉज़ आई मीन दे आर गिविंग सम न्यूमेरिकल्स आल्सो. दे आर वेरी इजी. You have to do two more simple questions in the previous year, gate exams. You will get that answer as well. Okay, about my interview, actually, at the time of interview, I have final year M.Tech exams. After final year exams, I mean, I have only 15 days to prepare for BARC exam. Okay. Actually, I have gone through the YouTube, I mean, videos by seniors or any other aspirants who got selected for BARC. And then I have seen the questions in Quora. Quora is the Quora. Quora is the main important thing for interviews. Actually, after seeing that, I mean, interviews on Quora, they will focus on basic two subjects which are favorite of yours. I mean, you will have to write the four favorite subjects of your things. Actually, I have chosen two subjects. I mean, one is CRE and MT. I have in only 15 days. My interview is on May 26. I have completed my exams on May 5th. Actually, I have only 15 days. In 15 days, actually, basically focused on CRE and Mass Transfer. I am very comfortable with that subject. I have gone through the Quora questions. I have learned through the NPTEL videos, which are asked in the Quora. There are many questions in the Quora. Just you have to select the four subjects and go through the questions in the Quora. You will get, if you are unable to solve that questions, just go through the NPTEL videos or any concept. I have revised around 4 to 5 books for CRE, 4 to 5 books to MT, in order to get the conceptual knowledge of that questions. And I have solved many questions in that Quora. Up to my interview on 26, up to 18, I have prepared only CRE and Mass Transfer. I have mainly focused only CRE and Mass Transfer. Then I have only 5 days to my interview. Then I focused on HT and fluid mechanics. I have revised only basic concepts, basic derivations. You have to focus on derivations also. Actually, they will ask some derivations in that thing. And you have to be conceptually clear. I mean, for every concept, you have to see the NPTEL videos and all these things. ओके, सो इनका मैं कंक्लूजन आपको बता देता हूँ कि इन्होंने जो भी कहा है, इसका कंक्लूजन मैं आपको रिलेट कर देता हूँ कि देखो इनके पास में जैसे कि यहाँ एमटेक चल रहा है इनका IIT कानपुर में, सो इनके फाइनल एग्जाम्स चल रहे थे. सो फाइनल एग्जाम्स के चलते हुए इन्होंने उतना प्रिपेयर नहीं किया था, बट इनका जो मेन फोकस था, इनका जो मेन फेवरेट सब्जेक्ट्स था, दैट वॉज सीआरई एंड मास ट्रांसफर. तो सीआरई और मास ट्रांसफर को इन्होंने पूरे 15 दिन सीआरई और मास ट्रांसफर में ही पढ़ा. ओके, साथ ही साथ जब इन्होंने सीआरई और मास ट्रांसफर को पढ़ा, तो इन्होंने क्या किया, जो पहले के 10 दिन में इन्होंने सीआरई और मास ट्रांसफर को ही रिलेट किया और सीआरई और मास ट्रांसफर का ही पूरा अच्छे से पढ़ा. इन्होंने कहाँ से पढ़ा, जो रिसोर्सेस थे, सबसे पहला जो रिसोर्सेस था वो कोरा था, सेकंड रिसोर्सेस जो था आपका वो एनपीटीएल का रिसोर्सेस था, और जो थर्ड था दैट वॉज लेक्चर्स ऑन द यूट्यूब अवेलेबल. ओके, सेकंड थिंग ये जो हो गया, अब इन्होंने क्या किया, आखिरी के जो पांच दिन बचे, इन्होंने हीट ट्रांसफर और फ्लूइड मैकेनिक्स के ऊपर में फोकस किया. क्योंकि क्या होता है, आप जब जाते हो तो आपको बेसिकली वहाँ पे चार सब्जेक्ट्स लिखना पड़ता है कि आपके फेवरेट सब्जेक्ट्स कौन से हैं, और उसी के बेसिस पे वो लोग क्वेश्चन पूछते हैं हम लोग से. ओके, सो दे आर आस्किंग द क्वेश्चन बेसिकली ऑन दैट सब्जेक्ट्स विच यू राइट ओनली एंड विच आर योर फेवरेट सब्जेक्ट्स, राइट. सो जैसे कि इन्होंने बताया, सो अब क्या होगा, इन्होंने इतना ही 15 दिन में प्रिपेयर किया, बिकॉज यहाँ पे IIT कानपुर में आपको इतना टाइम नहीं मिल पाता है कि आप इतना प्रिपेयर कर पाए अदर PSU एग्जाम्स के लिए या फिर गेट के लिए आप दोबारा प्रिपेयर कर पाए, बिकॉज यहाँ का जो थेसिस होता है या रिसर्च होती है ये काफी टफ होती है. ओके, यहाँ पे सर्वाइव करना, अगर कोई स्टूडेंट सर्वाइव कर जाता है दैट इज ओनली अ बिग थिंग. ठीक है, सो अब नेक्स्ट मूव करते हैं. इनका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सो पहले तो आप अपना सेंटर बताइए, आपको क्या सेंटर मिला था, साथ ही साथ
कुछ क्वेश्चंस बताइए, कुछ क्वेश्चंस हमारे ऑडियंस को बताइए कि क्या क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे वहाँ पे. ओके ओके. हाँ, और कैसा आपका एक्सपीरियंस था? ओके, एक्चुअली इन 2022 इंटरव्यूज वर स्टार्टेड ऑन May 24. एक्चुअली आई वांट टू बुक माय स्लॉट इन द एज फार एज पॉसिबल, बट आफ्टर सीइंग द दैट ओके आफ्टर सीइंग दैट आई मीन पोर्टल, आई हैव लेफ्ट ओनली 3 डेज. ओके, ले आई हैव चोजन थर्ड डे ऑफ दैट इंटरव्यू थिंग. एंड ओके, एक्चुअली माय इंटरव्यू वाज ऑन ट्रॉम्बे, आई मीन अनुशक्ति नगर मुंबई. I am the last person of the day to the interviewers. Actually, I am faded out. There also they offered, I mean, when I went to the interview panel, they offered me biscuits and tea. They make me somewhat comfortable to them, and they gone through the, I mean, interview. Actually, they have asked about from which resources you have prepared for the bar interview. I have said that I have chosen NPTEL as my guidance. Okay, they are very surprised, and they have some positive sign about me, and about because of the NPTEL videos. And slowly they asked me about details, where I'm from, what I'm doing, that things. And slowly I have written 4 subjects, my favorite subjects: CRE, mass transfer, and then heat transfer and fluid mechanics. After that, they started asking me questions like. In CRE, my first question is what is the driving force of the chemical reaction? Okay, what is the driving force of the? I really literally shocked with that question. I didn't expect the question, but I was somewhat managed to answer that question. And then they want to ask me about how we can change the activation energy by performing these things. You have to we can change the activation energy. And they asked me about Arrhenius plot. They asked me about some questions about plug flow reactor, conversion versus velocity, conversion versus, I mean, rate of reaction, conversion versus length, by changing some parameters. They want to draw the graphs of that. I mean, they will focus on the CA, I mean, plug flow reactor. You have to choose the relation between CA and XA by changing the orders. The main thing is you have to focus on zero order also. They will confuse me with zero order, third order, second order. They will change the orders, they will change the temperatures, they will change the initial concentration. How it was changing? Graph was changing. Achha, how was graph changing with respect to CA and XA, or how was conversion changing with respect to time? Time, okay. And temperature. With respect to order as well, right? Order. You have to clear about the graphs. Okay. The main thing in the CRE is you have to very much clear about the graphs, how it is changing, how it is changing with order, temperature, concentration, length, time. That's it. ओके, सो बेसिकली यहाँ पे इनको सबसे पहले क्या कि आपको इनको फूड ऑर्डर किया था, ये सारे PSU में अवेलेबल करवाते हैं, आपको ब्रेकफास्ट करवाते हैं, आपको लंच भी करवाते हैं, और आपको स्नैक्स भी करवाया जाता है इवनिंग में. तो आप सबसे पहले आपको कंफर्टेबल करवाया जाता है, साथ ही साथ आपको पहले जब आपका इंटरव्यू स्टार्ट होता है, तो इंटरव्यू स्टार्ट होने के पहले क्या होता है, आपको मतलब कंफर्टेबल फील करवाता है, आपको बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं. जैसे इनको सबसे पहले क्वेश्चन पूछा गया था, वट इज द ड्राइविंग फोर्स इन केमिकल रिएक्शन इंजीनियरिंग और केमिकल इंजीनियरिंग, राइट. जैसे उसके बाद में इन्होंने अरेनस का प्लॉट इनसे पूछा, उसके बाद में जो ग्राफ्स पूछे थे, ग्राफ्स बनाने को पूछे थे विथ रिस्पेक्ट टू ऑर्डर एंड विथ रिस्पेक्ट टू टाइम एज वेल. ओके, सो डिफरेंट ऑर्डर्स के लिए कंफ्यूज किया जा रहा था बेसिकली. ओके, सो इतना नॉलेज आपको होना चाहिए और इतना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए. सो ये इनका जो पॉजिटिव साइन था वो पहले मानते थे कि ये पॉजिटिव है, बिकॉज इन्होंने NPTEL से पढ़ा है. सो इनका ये पॉजिटिव थे, वो पॉजिटिव थे इनके प्रति, ठीक है. अब मुझे एक चीज बताइए आप कि आपका जो इंटरव्यू था वो कितने आवर्स तक के चला था, या फिर कितने मिनट्स तक चला? एक्चुअली आई मीन माय देयर इज सम मिसकंसेप्शन दैट इफ योर इंटरव्यू इज अबाउट फ्यू आवर्स, आई मीन वेरी मोर आवर्स, यू विल हैव अ प्रोबेबिलिटी ऑफ चांस गेटिंग टू बी सेलेक्टेड. माय इंटरव्यू वाज ओनली 55 मिनट्स. एक्चुअली दे आस्क्ड अबाउट मी CRE, ऑल द थिंग्स, एंड फिजिक्स, मैथ्स. फिजिक्स मैथ्स, देखो ये इनके कहने से ये है कि इनका जो स्टेटमेंट है इससे मैं कंक्लूड कर पा रहा हूँ कि देखो ये जो मिसकंसेप्शन है ना कि अगर आपका जो इंटरव्यू है काफी लंबे समय तक के चल सकता है, तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है. देखो कोई भी इंटरव्यू जैसे NPCIL लेता है तो NPCIL 40 मिनट्स का लेता है, बार्क लेता है. देखो जैसे जैसे आप क्वेश्चन अगर करेक्ट करते जाओगे इंटरव्यू के सामने, इंटरव्यूअर के सामने अगर अच्छे अच्छे क्वेश्चन को करेक्ट करते जाओगे, उनके सामने अच्छा एक्सप्रेस करते जाओगे, तो वो क्या होता है, वो क्वेश्चन और पूछते जाते हैं. बट ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर टाइम का कोई मैनेजमेंट नहीं है. आपका जो प्रेजेंटेशन होता है वो प्रेजेंटेशन आपका अच्छा होना चाहिए, आपका कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी वो अच्छा होना चाहिए. क्या यहाँ पे लैंग्वेज बैरियर होता है क्या? एक्चुअली दे आस्क मी अबाउट इन क्वेश्चंस इन हिंदी, बट आई वांट टू आई मीन आई से दैट आई एम नॉट कंफर्टेबल in Hindi, okay. Just ask in English, then okay. Okay. There is no language barrier, you can go with English also. Okay, so यहाँ पे जो language का barrier होता है, वो language का barrier बिल्कुल भी नहीं होता है. Either you can ask the questions in Hindi as well and also in English as well. Because he is from South, so he doesn't know that much Hindi and he is not comfortable with Hindi. So he has answered the questions in English. So that is not the barrier, first of all. Okay, and the time, जो time बोला जाता है कि time भैया, कि time जो है,
कि टाइम आपका मैटर करता है, कि अगर इंटरव्यू आपका लंबा चलता है तो आपका सिलेक्शन का चांसेस है वो बढ़ जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मिसकॉन्सेप्शन आप एक बार साइंटिस्ट से ही आप क्लियर कर लीजिए, ओके? ये इन्हीं का स्टेटमेंट है। एक्चुअली देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु गॉट सेलेक्टेड फॉर, आई मीन हु इंटरव्यूड फॉर ओनली 40 मिनट्स, ओके? इट इज अ मिसकॉन्सेप्शन, डोंट थिंक दैट योर इंटर्नशिप इज लॉन्ग, ओके? सो जो जितने बच्चे सिलेक्ट हुए थे उसमें से 40 मिनट्स जिनका इंटरव्यू चला है वो भी सिलेक्ट हुए हैं बार्क में, ओके? सो ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपका इंटरव्यू ज्यादा लंबे समय तक चलता है तो आपका सिलेक्शन 100% होगा करके, इट्स नॉट द सिनेरियो, ठीक है? सो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सो हाउ कैन यू गाइड योर अपकमिंग जूनियर्स फॉर दिस ईयर सीबीटी एग्जाम, एज 2 months आर रिमेनिंग फॉर द सीबीटी एग्जाम, सो हाउ कैन यू गाइड देम एंड what मस्ट बी देयर स्ट्रैटेजी सो दैट दे कैन क्लियर सीबीटी एग्जाम एज वेल एज इंटरव्यू? Actually in CBT you have to focus on the gate questions only. Mm-hmm. You have to comfortable with gate questions. I mean all 1 mark questions and 2 mark questions, which are simple, very simple. They are providing calculator, but the question length is not that much long. They will ask simple questions only. You have to be consistent with your formulas, and you have to know the gate things. I mean gate syllabus very nicely. You have to study very nicely, and main thing is you have to follow only gate questions. Actually, I have gone through my notes 3 to 4 times before the CBT exam, and I have done the questions 3 to 4 times before the CBT exam. It's the main key thing. I got around 212, okay? Cutoff is 180, okay? You have to be consistent, you have to manage to get around 200. It is, I mean, very safe zone. ओके सो देखो क्या है यहाँ पे, आपको सबसे पहली चीज आपको गेट के जो PYQs है वो आपको अच्छे से करके जाना है। सेकंड थिंग आपको जो आपके जो नोट्स है वो नोट्स आपको अच्छे से प्रिपेयर, नोट्स को 3-4 बार आपको कम से कम रिवाइज करके जाना है। जैसे कि अभी 2 महीने बचे तो 2 महीने में आप नोट्स को अच्छे से रिवाइज कर सकते हो, और 3-4 बार अगर आप नोट्स को पढ़ लिए, रिविजन इज मस्ट और कंसिस्टेंसी एंड प्रैक्टिस इज मस्ट, बिकॉज यहाँ पे जो है लेंदी क्वेश्चन नहीं आने वाले, आपको डायरेक्ट फॉर्मुला बेसिस क्वेश्चन आने वाले हैं सीबीटी एग्जाम में। तो आपको कंसिस्टेंसी एंड प्रैक्टिस, दीज आर द की टू सक्सेस, ओके? आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको सिर्फ कंसिस्टेंट रहना और प्रैक्टिस करते जाना है और साथ में रिवीजन करते जाना है नोट्स का। ये आपका आपके लिए सफिशिएंट होगा 200 मार्क्स को टच करने के लिए। 200 मार्क्स विल बी टच्ड इजीली जस्ट इफ यू जस्ट प्रैक्टिस द गेट PYQs एंड द सीरीज एंड द कॉन्सेप्ट्स, ओके? एंड द रिवीजन ऑफ नोट्स। एक्चुअली आई मीन आई वांट टू ऐड समथिंग, आई मीन जस्ट मेनली फोकस ऑन CRE, मेन थिंग इज CRE, सेकंड थिंग इज हीट ट्रांसफर एंड फ्लूइड मैकेनिक्स। दे विल आस्क, आई मीन ऑल क्वेश्चंस, आई मीन फ्रॉम PDC दे विल आस्क, इकोनॉमिक्स दे विल आस्क, दे विल आस्क, आई मीन आई वांट टू ऐड सम मोर पॉइंट। एक्चुअली दे विल आस्क फ्रॉम जनरल एप्टीट्यूड आल्सो, दे विल आस्क फ्रॉम डिफरेंशियल इक्वेशंस एंड मैथ्स आल्सो, प्रोबेबिलिटी। Just see the all gate syllabus, but mainly focus on CRE, that thing, heat transfer, fluid mechanics. These are the main things, but you have to focus all the gate syllabus, okay? Don't bother about, I mean, nuclear engineering and metal science. If you are not studied well, you can manage to get the 200 plus. Okay, no problem. So यहाँ पे जो basically जो major portion है CRE का, mass transfer का, heat transfer का and fluid mechanics का। इसका major portion इसलिए होता है because जो हमारा nuclear जो bark है वो bark nuclear power plant के ऊपर work करता है, और nuclear power plant में basically इन्हीं चीजों के बारे में वहाँ पे होता है। उनका एप्लीकेशन जो है वो फ्लूइड मैकेनिक्स, हीट ट्रांसफर, CRE का ही एप्लीकेशन वहाँ पे यूज होता है। इसीलिए जो क्वेश्चंस बेसिकली पूछे जाते हैं, जो मेजर पोर्शन होता है वो CRE, हीट ट्रांसफर, फ्लूइड मैकेनिक्स एंड मास ट्रांसफर का होता है, ठीक है? अबाउट इंटरव्यू, हाँ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि जैसे कि आप सिलेक्ट हो चुके थे एंड यू हैव ऑल्सो वेंट देयर फॉर ट्रेनिंग एज वेल, राइट? सो 15 डेज यू हैव वेंट फॉर ट्रॉम्बे, 15 डेज यू हैव वेंट देयर फॉर ट्रेनिंग, राइट? सो वेयर वॉज योर ट्रेनिंग एंड वॉट यू डिड इन दैट ट्रेनिंग and what was the course offered by BARC in that interview, in that training? Okay, first tell me this. Okay, actually before going to this I want to add some more things, like for interview you have to see the physics maths concepts also. I mean for interview purpose physics and maths concepts are very important. At last they will ask the concept before, you have to manage, I mean maths and physics things also for interview. And he's asking me about my BARC joining. Actually, I joined on August 1st or something. You have to go medical test and all these things. After going to there, the syllabus is somewhat, I mean, divided into 3 phases. I mean, you have 3 sems. In first sem, you will totally study about the only nuclear things, nuclear science and these things. In second sem, you will study about chemical reaction subjects like that. Subjects are purely about, I mean, only related to nuclear science only. There, I mean, they want to know about the students familiar to the nuclear science. There will be somewhat different flavor for the chemical engineering students. It will be only on nuclear thing. Okay, so देखो क्या होता है, जैसे कि आप भी जानते हैं कि BARC में 2 courses offered होते हैं, एक होता है OCES और एक होता है DGFS. तो जो DGFS होता है ये 1 year का कोर्स होता है, और OCES जो होता है ये 2 year का कोर्स होता है, ओके? सो क्या होता है, जब आप BARC में सिलेक्ट हो जाते हो, BARC में आपको ये कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं, बट ये कोर्सेज
ये क्या होता है, यहाँ पे एमटेक होता है, एमटेक जैसे हमारा एमटेक चलता है तो वहाँ पे भी एमटेक होता है, बट एमटेक किसमें होता है, न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में एमटेक होता है। सो बेसिकली केमिकल से पूरा इररिलेवेंट होता है, केमिकल से इररिलेवेंट होता है, ओके, केमिकल इंजीनियरिंग से, क्योंकि वहाँ पे जाके हमें क्या करना पड़ता है, न्यूक्लियर इंजीनियरिंग के बारे में पढ़ना पड़ता है, ठीक है, कि न्यूक्लियर इंजीनियरिंग के बारे में, ठीक है। सो ये इररिलेवेंट कोर्स होता है। सो इनका कहना ये था कि मुझे न्यूक्लियर इंजीनियरिंग नहीं करना है, मुझे केमिकल इंजीनियरिंग ही करना है, ठीक है। क्या होता है, केमिकल इंजीनियरिंग से आपके जो फ्यूचर एस्पेक्ट्स है वो बढ़ जाते हैं एज पर न्यूक्लियर इंजीनियरिंग। अगर न्यूक्लियर इंजीनियरिंग करते हैं तो न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में इनको एक पर्टिकुलर ब्रांच में ही जाना है, न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में, जैसे कि बार के NPCIL है या डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है। बट अगर केमिकल इंजीनियरिंग करते हैं सो इनको इनका जो वैरायटी है वास्ट है, इनका जो सोर्सेस हो जाता है वो वास्ट हो जाता है, इनका फ्यूचर एस्पेक्ट वास्ट हो जाता है, ठीक है। सो मैं आपसे एक चीज और पूछना चाहूंगा कि आपने बार को क्यों चूज नहीं किया एंड यू प्रीफर एमटेक ऑफ IIT के ओवर बार्क। Actually, don't be motivated with me. Actually, it is a very difficult situation. I mean, decision. Actually, it is a difficult decision. Actually, I have consulted many scientists in BARC and many relatives who are working in my BARC. I mean, many friends who are working in my BARC. Actually, after talking with them, I feel somewhat related to us. I mean, I don't want to dedicate my entire life to research or something. I want to go dynamically with, I mean, some businesses, or I mean, I have different plan. Because I want to complete my, I have fantasy to complete my M.Tech. After that, you can choose anything. I mean, you can get any job. I mean, you'll go to some other streams. It's, I mean, depend upon the person to person. Don't take inspiration, I mean, by me. Actually, it's very, I have talked with many scientists, around 30 scientists. What is the scenario in the park? What is the main thing is, I mean, I. Main thing is growth is somewhat less, I mean, relatively, I mean, salary growth is very low and growth is not that much. Actually, you have to motivate it after getting selected into the BARC and after seeing the scenario, you will definitely do the PhD in nuclear engineering. I mean, I don't like to do PhD. I mean, I have different plans, that's why I didn't choose the BARC. But BARC is a good opportunity. Who want to... research, I mean, you have very passionate about the research and who would like to be a scientist, I mean, research oriented mind is very good for the bar. It's a good opportunity. Life is very comfortable. I mean, you will get only 5 days to work and 2 days are holidays. You have big things, you have decision making for India also. I mean, after getting into the scientist there is a different cadre. It's a personal decision. Don't motivate by me. Actually, it's my personal decision. I complete my M.Tech. Then I want to choose my career option. ओके सो इनका कंक्लूजन बता देता हूँ कि देखो इनके इनके डिसीजन था इनका जो डिसीजन था वो पर्सनल डिसीजन था बिकॉज इनको ग्रोथ चाहिए थी जो बार्क में ग्रोथ नहीं मिल पाती है। बार्क में ऐसा है कि अगर आपने एक बार ज्वाइन कर लिया तो आपको जो सैलरी आपका जो बेस पे होता है वो फिक्स होता है, साथ ही साथ में आपका जो आपका सैलरी होता है वो कम इंक्रीमेंट होता है। मे आई नो दैट व्हाट वाज द सैलरी ऑफर्ड एंड व्हाट वाज द बेस पे? एक्चुअली यू विल गेट, आई मीन विदाउट क्वार्टर्स यू विल गेट 85,000. After getting, I mean, quarters, you will get around in hand 65,000, like that, 65,000 to 70,000. There is no shifts, na. There is no, there is no shifts. I mean, you will not get any shift things. No. I mean, after many, I have talked with many scientists. After 5 years also, they are managed to get only 95,000 after 5 years, after 6 years. Acha. I mean, quarters. That the main reason. Salary growth is very low. Okay. सी सबसे पहला जो इनका डिसीजन था वो ग्रोथ चाहिए था, इनको ग्रोथ चाहिए थी, जो ग्रोथ मिल सकती थी एमटेक केमिकल से और एमटेक फ्रॉम IIT कानपुर। ओके, यहाँ से जो है यहाँ पे आपके अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती है और अगर बार्क ये ज्वाइन कर लेते तो बार्क में कैसा है, इनके कहने के मतलब कि इनको ग्रोथ नहीं थी। और देखो ये इनका डिसीजन पर्सनल डिसीजन था इनका, ऐसा नहीं है कि सारे बच्चों को या फिर सारे स्टूडेंट्स को ये ऐसा मतलब बार्क ज्वाइन करना है। देखो बार्क इज अ रॉयल जॉब, सभी का ड्रीम होता है कि एक बार साइंटिस्ट बनना है और जो बार्क होती है बार्क वो मतलब उन बच्चों के लिए काफी अच्छा है कि जो PhD करना है या फिर उनको रिसर्च ही करना है या फिर उनको साइंटिस्ट बनना है, ये उन बच्चों के लिए काफी फायदेमंद जॉब है। अब एक चीज है यहाँ पे जो सैलरी का पे आउट है, सैलरी का जो इनका पे आउट था वो 65 to 70,000 इनके इन हैंड आता था, जो बेस पे इनका था वो 95,000 का बेस पे था, बट जब इन्होंने बात किया साइंटिस्ट से आफ्टर 5 years also they were supposed to get 95,000 in hand with quarters, I mean with quarters, with quarters and TD congested quarters. I mean it's not, I mean if you want a nice quarters it will get around, I mean 5 years you have to work 5 years you will get, I mean 3 BHK able to manage. I mean it's somewhat difficult to be in Mumbai. Okay. With that salary. हाँ देखो ये बात तो सही है बिल्कुल कि मुंबई एक ऐसी सिटी है जहाँ पे आपका 1 lakh अगर आपका पे है तो 1 lakh इज ऑल्सो मिनिमम पे, बिकॉज
हाँ इनको क्वार्टर्स मिलते थे, वो क्वार्टर्स जो थे इनको प्रोवाइड किए गए थे वो कंजेस्टेड क्वार्टर्स थे, जैसे कि मुंबई में तो वैसे भी जगह की कमी होती है। हाँ सो दैट इज ऑब्वियस थिंग, बट अगर आपको अच्छे फ्लैट्स वगैरह चाहिए तो आपको इसमें टाइम बिताना पड़ता है, 5 से 6 साल अगर आप वहाँ पे रहते हैं तो आपको अच्छे क्वार्टर्स वगैरह मिल जाते हैं। और जो आपको गाड़ी मिलती है, जैसे जो बार की जो गाड़ी मिलती है वो आपको 1 ईयर के बाद पे प्रोवाइड कर दी जाती है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आई वुड आस्क यू मिस्टर साई वेंकट, दैट एज यू हैव चोजन ग्रोथ, सो हैव यू बीन सिलेक्टेड हियर, लाइक व्हाट वाज योर प्लेसमेंट इन एमटेक आईटी कानपुर? एक्चुअली प्लेसमेंट्स आर गोइंग ऑन, एक्चुअली प्रेजेंटली प्लेसमेंट्स आर गोइंग ऑन, आई मीन नाइस प्लेसमेंट्स इन आईटी कानपुर आल्सो, दे आर लाइक आईआईएल, दे विल गेट सम टाइम्स एचपीसीएल आल्सो रिक्रूट फ्रॉम आईटी कानपुर, बीपीसीएल आल्सो रिक्रूट फ्रॉम आईटी कानपुर, आई मेक सम एक्सपेरिमेंट विद माय लाइफ, एक्चुअली लेट्स सी व्हाट हैपेंस। अच्छा, लेट्स सी, इज देयर एनी गुड अपॉर्चुनिटी देन बार्क आफ्टर गेटिंग, आई मीन it's a some little bit foolish, some will think that why he has left a dream job and getting into the IT. It's a personal decision. I want to be, I mean, my motive is different, I mean, from research side, that's why I have chosen this thing. In IT Kanpur also there are many good companies, core companies, software companies, growth is very nice, I mean, through MTech job is very good thing, and like EAL last day, I mean last on 15th or something, EAL has visited the IT Kanpur for research candidates, Klumberger, many good companies are coming to IIT Kanpur. I want to test my luck. Let's see. Okay. So no problem. So यहाँ पे जैसे कि आईटी कानपुर में आप जानते हैं कि अगर एमटेक करते हैं तो आपको जो प्लेसमेंट है आपको प्लेसमेंट अच्छा मिल जाता है, जैसे कि ईआईएल आई थी अभी 15th को, और साथ ही साथ इसके पहले रिलायंस भी आके गई है जो 15 लाख का पैकेज देके गई है, साथ ही साथ एचएसबीसी बैंक आपको 10 लाख का पैकेज देके गई है, साथ ही साथ टाटा स्टील भी आके गई है जो 12 लाख का पैकेज देके गई है। ऐसा नहीं है कि प्लेसमेंट नहीं है, प्लेसमेंट अच्छे आईआईटी कानपुर के, ओके, और रिसर्च ओरिएंटेड प्लेसमेंट है, जैसे कि आईआईटी कानपुर एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है तो आपके रिसर्च के प्लेसमेंट ज्यादा आते हैं। ठीक है, क्लमबर्गर भी आई है जो कि आपको प्लेसमेंट अच्छा देके गई है, तो चलो कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने अपना डिसीजन लिया कि इनको एमटेक करना था, एमटेक कंप्लीट करना था, बिकॉज एमटेक करने के बाद में इनके पास आईआईटी का टैग है, और आईआईटी का टैग से कहीं पे भी अपना जो लाइफ का डिसीजन है वो आराम से कर सकते हैं, है ना। इनको आईआईटी कानपुर का इनका डिग्री है, ये कोई भी कहीं पे भी ये अप्लाई करेंगे इनको ऑब्वियसली जॉब मिली जाएगी, चाहे वो सॉफ्टवेयर का जॉब हो, चाहे वो रिसर्च का जॉब हो, रिसर्च ओरिएंटेड जॉब हो, सो इट्स नॉट द इशू। ओके, सो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन रहेगा सो यू कैन कमेंट डाउन इन द वीडियो बिलो, एंड प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल इनसाइड आईआईटी के। सो ओके, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, एंड ऑल द बेस्ट मिस्टर साई वेंकट, थैंक यू फॉर योर जर्नी एंड फॉर योर फ्यूचर एस्पेक्ट। ओके, एक्चुअली ऑल द बेस्ट फॉर, आई मीन ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ बार, जस्ट प्रिपेयर वेरी वेल एंड यू विल गेट, आई मीन डोंट फील डीमोटिवेट, आई मीन जस्ट गो एंड डू योर वर्क, आई मीन डोंट बॉदर अबाउट रिजल्ट, यू विल गेट द रिजल्ट इफ यू हैव डन, आई मीन प्रेजेंट करेक्टली, जस्ट गो अहेड एंड बी मोटिवेटेड एंड गो अहेड, यू विल गेट, आई मीन इवन गेट, आई मीन हु गॉट, आई मीन 600 और 700 और 1000, दे विल ऑल्सो क्रैक द बैक, आई मीन आई एम द फोर, माई रैंक इन 2021 इज अराउंड 350 और 400, I managed to get the game, I mean bark. Yes. Anyone will get can crack the bark. Hmm. Just, I mean, be confident. You'll crack the bark. Thank you. So, देखो यहाँ पे इन्होंने जैसा कहा कि ऐसा नहीं है कि यार जो गेट का, जैसा अगर किसी का गेट का पेपर खराब हो जाता है, उनका गेट का रैंक पीछे आता है, या फिर गेट क्वालिफाई भी नहीं कर पाता है, बट थ्रू सीबीटी एग्जाम दे हैव अ गुड चांस ऑफ गेटिंग सिलेक्टेड इन टू बार्क। ओके, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, सीबीटी एग्जाम की, तो आप बहुत अभी से लगन लगा के पढ़िए, और इजिली आप बार्क को क्रैक कर पाएंगे, इजिली कर सकते हैं। ठीक है, सो चलो वी विल एंड द नोट हियर ओनली, एंड ऑल द बेस्ट। ठीक है, सो ऑल द बेस्ट फॉर योर सीबीटी एग्जाम, थैंक यू, वी विल एंड द सेशन हियर ओनली, ओके, थैंक यू।